दोस्तों फाइनली आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल sauravtiwarivlog में। कहते हैं कि भाई देख रहे हो पानी बरस रहा है भाई, बहुत प्यारा। मैं आपको व्यू देता हूँ बाहर का, भाई एक नंबर लग रहा है यार। दोस्तों ये देखो यार, इतना प्यारा वो लग रहा है। और जैसे मैंने इस चक्कर में अपनी मेट्रो भी छोड़ दी है। जैसे ही मैं दोस्तों मेट्रो से आया स्टेशन से, तो ऑफिस से निकला तो ऑफिस पे जैसे यहाँ पे जैसे पहुँचा भाई, इतना प्यारा। मेट्रो पे पहुँचेंगे ना, तो मेट्रो पे तो पानी नहीं गिरा, लेकिन मेट्रो पे जैसे पहुँचा भाई पानी गिरना चालू हो गया। तो भाई मैंने सोचा कि पहले बढ़िया मज़े ले लूँ, तो उसके बाद तो घर पे चले जाएंगे। उधर में यहाँ पे आ गया और मज़े लेना चालू कर दिए। भाई इतनी प्यारी हवा चल रही है, इतनी प्यारी हवा चल रही है, क्या बताऊँ यार। और वैसे भी न्यूज़ में पढ़ रहा था 3-4 दिनों से कि 3-4 दिनों में बहुत प्यारी हवा चलेगी और पानी वानी बढ़ पेगा बहुत अच्छा। देखो दिखाता हूँ लोगों को, देखो यार यार भी बहुत खास हो रही है। और आप बाहर दे रहे हो यार, बहुत बढ़िया हवा चल रही है और हिम्मत बहुत सार हो रही है। और भाई लोग तो भाई भीड़ को दियो तो भीड़े हो गए हैं। नहीं मैं यार भगवान जो परेशान हो रहे हैं और मजूद है, जैसा बहुत से लोग मरी रहे हैं भाई पानी का होगा वो क्या बहुत सारा है। मैं दोस्तों जैसा भी निकला हूँ अब फ्लैट से जाने के लिए। मेरे पास भाई ये सब चीज़ें नहीं होगी तो आज मैं नहाता हुआ घर पे जाता और मजे लेते हुए पूरा भाई बहुत बढ़िया है यार। आप देखो मेट्रो के ऊपर ही पानी आ जाए, जब मैं दिखाता हूँ वो तो देखो आप पूरी बाढ़ भी आ रही है भाई। मुझे लग रहा है कि भाई यहाँ पे ये तैर आ जाए मेट्रो। मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेट्रो ना बह जाए आज भाई। बहुत से हवा चल रही है, बहुत से पानी बस रहा है सही में यार, बहुत से भाई। देखो आप दे सकते हो, मैं थोड़ा क्यों नहीं करते रहा हूँ डेढ़ 2 दिन से, क्या होगा यार भाई पूरा गीला हो रहा हूँ। देखो सही से यार, ये देखो मैं पूरा गीला हो भी चुका हूँ। दोस्तों देखो यार, पक्के फैमिली वाले जो ज़िंदगी की फैमिली वाले लेने आ जा रहे हैं, तो वो लोग तुम्हारा से अपना खाता दाते निकल जा रहे हैं। लेकिन मेरे भैया को तो आज से नंबर के ये नहीं निकलने वाले घर से, ना लेने आएंगे। फाइनली पर मैं दोस्तों यहाँ वेट करता हूँ जब तक इतना पेट पानी गिर रहा है और मेरा चश्मा भी गीला हो चुका है। तो चलो जब तक वेट करते हैं और प्यार करते हैं पानी गिरा तोड़ने का, सर घर से पहुँचे नहीं। देखो कितना टाइम हो जाता है। दोस्तों मेरे को यार केला वाला अपना केला चोरे बच गए हैं दोनों वो नारियल वाला और ये भी तेरा क्या हो रहा है, जल्दी जाएंगे। आई डोंट नो दोस्त हो तो ऐसे दोस्तों फाइनली मैं गीला तो हो ही चुका था, तो मैंने सोचा थोड़ा बहुत और गीला होते हुए घर पे भागते हुए पहुंच जाओ, क्योंकि भाई गीला तो होना ही था। इतना तेज पानी बरस रहा था और मैं वैसे मेरे शूज़ गीले हो गए थे। मेरे शूज़ गीले हो गए तो मैंने सोचा भाई क्या ही वेट करो। फिर भैया को तो 4 से 5 बार फोन लगा चुका हूँ और मेरे भैया से हैं कि वे फ़ोन ही उठा रहे हैं ना। और यदि फ़ोन ही उठा लेते तो भाई मुझे नहीं लगता कि वो छाता लेके आते। बस मुझे थोड़ा इसी का डर है कि मेरी जो एक्सेसरीज़ हैं वो ही बस ख़राब ना हो, क्योंकि सब इलेक्ट्रॉनिक्स हैं। तो बस इसी का थोड़ा डर है, बट कोई बात नहीं, मोबाइल का तो डर है नहीं। साला इतना पे किया है इसी दिन के लिए, तो पे किया है, ये वाटर प्रूफ है तो इसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है मोबाइल की। बट जो मेरे मूड पे ये एयरफोन्स वगैरह हैं उन्हीं की थोड़ी दिक्कत है। बट कोई ना, रेस्ट तो लेना ही पड़ेगा, क्योंकि जब गीला हो ही चुका हूँ। वीडियो भी आप देख रहे हो जब भी सही से। दोस्तों जब मैं समोसे की दुकान पे पहुँच गया हूँ, उस तक मैंने भाई ऑर्डर दे दिए हैं 4 समोसों का। अगर इतना तेज पानी बरसा हो तो समोसे तो खाना बनती हैं। जैसे दिखाता हूँ लोगों को बढ़िया। देखो मैं समोसे कैसे तल रहे हैं, भेज भाई यार।
मस्त मज़ा आ जाएगा भाई इतने ठंडे और समोसे खाने का मज़ा ही कुछ और है। और बस समोसे लेके यहाँ से निकल के भैया घर पे आऊँगा और अपने आप को सेट कर लूँगा भाई। वैसे ही पूरा ढीला हो चुका हूँ ऊपर से नीचे तक। बस कुछ ही हो भाई, हेयर स्टाइल तो बहुत अच्छा लग रहा है। चलो चलते हैं। तो मैंने समोसे ले लिए, अब बस मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, उनको बस जाता हूँ और या चेंज करता हूँ। देखते हैं अपन लोग अगली वीडियो में बात। दोस्तों घर पे आके भाई चेंज किया जल्दी से और देख सकते हो बात तो कैसे मेरे हवा वगैरह हैं। मस्त अपना समोसा उठाया, अब समोसा खा रहा हूँ। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू। समोसा तो देख ही लो, समोसा तो दिखा के जाऊँगा। ये देखिए दोस्तों मैंने समोसा डाल दिया है चटनी के साथ, मस्त अब खाएंगे। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।